सो वेलकम गाइस टू माय यूट्यूब चैनल। सो फाइनली छठ पूजा के महाउत्सव पे एक बहुत ही अच्छी खुशखबरी आ गई है एसएससी कैंडिडेट्स के लिए। मॉक टेस्ट का लिंक जो है वो एक्टिवेट कर दिया गया है और मैं आपको बताने वाला हूँ कि मॉक टेस्ट का लिंक क्या है, कब से कब तक आप मॉक टेस्ट दे सकते हैं। टाइपिंग टेस्ट के अपडेट की बात करेंगे, जो कंप्यूटर डाटा एंट्री स्किल टेस्ट है। ईपीएफओ ने अपने वेबसाइट पे क्या अपडेट लाया है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, आपके सारे कन्फ्यूजन को दूर करने वाला हूँ। तो चलिए। So guys, the candidates who have qualified phase 2 skill test, they have got this mail in their Gmail ID, registered Gmail ID. I will let you know that where can you get this update. So the mock test लिंक फॉर ईपीएफओ ऐसे कंप्यूटर डाटा एंट्री स्किल टेस्ट इज अवेलेबल। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मिसलेनियस में जाना है, रिक्रूटमेंट जो एक टैब है वहाँ पे आपको मिलेगा ये। और इन्होंने मॉक टेस्ट का इन्होंने लिंक दे दिया है। देयर वाज अ डाउट रिगार्डिंग द वेंडर कि रेस्ट्रिक्टेड टाइपिंग टेस्ट कौन करवाएगा, तो फाइनली ये क्लियर हो चुका है कि टीसीएस ही वो कंडक्ट करवाने वाली है। आपका जो आपका भी मॉक टेस्ट भी आप टीसीएस जो टीसीएस आयन का है उस पर ही आपका मॉक टेस्ट होगा, और उसके बाद आपका जो एक्चुअल टाइपिंग टेस्ट होगा वो भी आपका टीसीएस से कंडक्ट करवाएगी। तो ईपीएफओ की तरफ से ये नोटिस आया है जीमेल पे। अब देखते हैं उन्होंने अपडेट क्या दिया हुआ है, ये देख सकते हैं स्क्रीन पे कैंडिडेट्स। आपको भी आया होगा। मैं कुछ डाउट्स क्लियर करूँगा आपके साथ ही साथ मैं आप जो बहुत सारे कैंडिडेट्स के जो क्वेश्चंस हैं जिन्होंने मुझे टेलीग्राम पे अपने क्वेश्चंस पोस्ट किए, उन्होंने मुझसे पूछा हुआ है, तो उनके क्वेश्चंस के आंसर्स को मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। साथ ही साथ मैं आपको टाइपिंग टेस्ट करके दिखाऊंगा और उसका मैं रिकॉर्डिंग दिखाऊंगा आपको, किस तरह आप टाइपिंग कर सकते हैं और किस तरह अपने टारगेट को अचीव कर सकते हैं। 1250 की स्ट्रोक्स का आपको टारगेट दिया गया है और 15 मिनट्स का टाइम है। लॉट ऑफ कैंडिडेट्स मस्ट बी नोइंग अबाउट दिस। सो लेट्स रीड द नोटिस फर्स्ट. So it has been written that mock link direct recruitment to the post of SSA phase 3. ये मॉक लिंक इन्होंने दे दिया है। इट इज़ इन्फॉर्म्ड दैट आपका जो मॉक टेस्ट होने वाला है वो 25 दिसंबर को है। आपको पहले ही बता दिया है मैंने, 25 दिसंबर को आपका मॉक टेस्ट होने वाला है। ये मॉक टेस्ट का लिंक दिया हुआ इन्होंने टीसीएस आयन का है, और मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह आप मॉक टेस्ट के लिंक पे जा सकते हैं। और एक चीज़, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ इन्होंने दी है कैंडिडेट्स, आपको ये ध्यान रखना है कि जो लिंक है इसका बस 20 तारीख से 20 नवंबर से 24 नवंबर तक ही है। बस 4 दिन का आपके पास टाइम है। 20 आज डेट है 20, और 21, 22, 23, 24 4 दिन का आपके पास टाइम है, और आपको 4 दिन के ही अंदर ये मॉक टेस्ट देना है। तो मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि किस तरह आप इस लिंक पर जाएंगे और उसके बाद आपको क्या प्रोसीजर फॉलो करना है। तो ये मैंने खोल दिया है। अब मैं यहाँ से इसको कॉपी कर लेता हूँ, इस लिंक को। ये मैंने कॉपी कर लिया है। अब मैं अपने क्रोम ब्राउज़र में जाता हूँ। उसके बाद मैं आपको लैपटॉप में करके दिखाऊंगा कि लैपटॉप में किस तरह आप टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं। यहाँ मैं क्रोम ब्राउज़र में चला गया हूँ दोस्तों। अब इसको मैं डेस्कटॉप मोड में कर लेता हूँ ताकि आपको आसानी हो देखने में। ये कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। सिस्टम नेम, ये एक्चुअली एक मॉक टेस्ट है, इसीलिए आपको इस तरह का नाम अपेयर हो रहा है। बहुत से कैंडिडेट्स को डाउट है कि जॉन स्मिथ ये क्या डिफ़ॉल्ट नेम है। यस कैंडिडेट्स, दिस विल बी डिफ़ॉल्ट नेम बिकॉज अभी सबका नेम अपेयर नहीं हुआ सिंस दिस इज़ ए मॉक एग्जाम। या यू कैन सी, आपको जो एग्ज़ाम जब आप देने जाएंगे तो आपको कुछ इस तरह का स्क्रीन मिलने, तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलने वाला है आपको। एक्चुअल एग्जाम में भी आपके स्क्रीन पे अपेयर होगा। आपको एक लॉगिन आईडी और आपका पासवर्ड दे दिया जाएगा और साइन इन करेंगे। तो यहाँ फिलहाल मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे आपको डायरेक्टली साइन इन करना पड़ेगा। आपको कोई लॉगिन आईडी और पासवर्ड नहीं दिया गया है क्योंकि मॉक टेस्ट है। तो आपको डिफ़ॉल्ट साइन इन पे क्लिक करेंगे और साइन इन पे क्लिक करते ही एक लिंक इस तरह खुल जाएगा, इंस्ट्रक्शन बॉक्स। अब यहाँ पे देख लेते हैं कि क्या क्या इन्होंने दिया हुआ है। इस तरह कुछ इंटरफेस रहेगा दोस्तों। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अभी हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आपको चूज़ योर डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज है नॉर्मली, क्योंकि ये जो लैंग्वेज आपको बता रहा हूँ इंग्लिश या हिंदी, ये आपको कुछ दिन बाद इसका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा। ईपीएफओ एक लिंक देगी, वहाँ पे जाके आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना पड़ेगा। वही लैंग्वेज आपको बाद में एग्ज़ाम के टाइम पे बाय डिफ़ॉल्ट आएगा। वहाँ पे आपको इंग्लिश या हिंदी का ऑप्शन नहीं मिलने वाला है, वहाँ डायरेक्टली इंग्लिश या हिंदी मिलेगा आपको। ये नहीं कि आपने अभी भरा नहीं तो आपको नहीं मिलेगा मौका, इसलिए आप अभी भर लें कुछ दिन बाद ही। सेंटर की बात कर लेते हैं, सेंटर भी कुछ दिन बाद अपडेट हो जाएगा आपका। तो फिलहाल क्योंकि मैं इंग्लिश में देने वाला हूँ तो मैं इंग्लिश अपडेट कर देता हूँ। यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ जो भी चीज़ें हैं, ये सेलेक्ट कर लिया और आई एम रेडी टू बिगिन करते हैं दोस्तों। तो ये आपका देखते हैं लिंक ऑन हो रहा है। इट विल टेक सम टाइम। नेट की स्पीड आप देख लेंगे दोस्तों। अभी जब मॉक टेस्ट देंगे तो अपने नेट की स्पीड चेक कर लें दोस्तों। मोबाइल पे नहीं देंगे, आपको लैपटॉप कंप्यूटर पे देना है, और कोशिश करें कि प्रॉपर कीबोर्ड होना चाहिए। लैपटॉप और कीबोर्ड से नहीं देंगे आप, फ्लैट स्क्रीन कीबोर्ड नहीं होना चाहिए, उससे वो एग्ज़ाम में नहीं मिलेगा आपको प्रॉपर कीबोर्ड होना चाहिए। अब देख सकते हैं कुछ इस तरह का आपको मिलेगा। यहाँ पे देख लीजिए आपको दिया हुआ है जो पैराग्राफ दिया रहेगा आपको इस तरह से। यहाँ पे टाइमर आपको लेफ्ट में राइट साइड में टाइमर चल रहा है यहाँ पे।
बाकी चीज़ मैं आपको अभी टाइपिंग करके दिखाऊंगा किस तरह करना है। रेस्ट्रिक्टेड टाइपिंग होगी, मैंने पहले ही बताया था रेस्ट्रिक्टेड टाइपिंग होगी। रेस्ट्रिक्टेड टाइपिंग का मतलब आपको पता ही है कि गलत वर्ड, इनकरेक्ट वर्ड टाइप करने से वो आगे नहीं बढ़ेगा आपका कर्सर। और साथ ही साथ मैं इंस्ट्रक्शन पढ़ के बताने वाला हूँ आपको क्या क्या इंस्ट्रक्शंस होने वाले हैं। यहाँ पे आप देख लेते हैं, आपका फोटो अपेयर होगा, आपका रोल नंबर अपेयर होगा, नेम अपेयर होगा, और बाकी चीज़ें हम देख लेते हैं। व्यू इंस्ट्रक्शन की बात कर लेते हैं, क्या क्या दिया हुआ है इसमें। जल्दी जल्दी बात कर लेंगे दोस्तों हम। केयरफुली रीड द इंस्ट्रक्शंस। उसका डिस्प्ले टेक्स्ट इज टू बी टाइप ऑन डेस्कटॉप कंप्यूटर। दोस्तों आपको प्रिंट आउट पेपर नहीं मिलेगा, आपको फिजिकल पेपर नहीं मिलेगा, स्क्रीन पे ही आपको अपेयर होगा, मैं दिखाने वाला हूँ। टाइप द हाईलाइटेड कैरेक्टर, जो भी कैरेक्टर हाईलाइटेड होगा वो मैं बताने वाला हूँ, वो आपको टाइप करना है। इफ यू टाइप एनी इनकरेक्ट कैरेक्टर यू विल नॉट बी अलाउड टू मूव फॉरवर्ड। ये मैंने पहले ही आपको मेरे की वीडियो रेस्ट्रिक्टेड टाइपिंग की बता दी हुई है, आपने अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो को जाकर देखें कि इनकरेक्ट कैरेक्टर टाइप होगा तो आपका कर्सर आगे नहीं बढ़ेगा। उसके बाद सबमिट बटन विल बी एनेबल्ड वंस द कंप्लीट एक्चुअल कंटेंट इज टाइप्ड और टाइमर रीचेस टू 0। जब तक आपका पूरा कंटेंट टाइप नहीं हो जाएगा यू वोंट बी एबल टू एग्जिट द एग्जाम, और अंटिल द टाइमर रीचेस टू 0। जो भी आपका 15 मिनट्स का टाइमर होगा वो 0 तक पहुंचेगा तो ही आप एग्जाम एग्जिट कर सकते हैं। नॉट यूज स्पेशल कीज। कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं बता दूं, आप ध्यान रखेंगे, वीडियो को स्किप ना करें दोस्तों, वीडियो को पूरा देखें स्टार्ट से एंड तक। अगर कोई भी स्किप कर देंगे तो आप इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस कर सकते हैं। मैं नहीं चाहता हूँ कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस कर दें, क्योंकि मैं वीडियो आप सबके लिए ही बनाता हूँ, मेरा इसमें कोई पर्सनल फ़ायदा नहीं होता है। तो आप देखते हैं 6 नंबर पॉइंट को। डू नॉट यूज एनी स्पेशल की और एनी की। कोई भी स्पेशल की आप यूज़ नहीं करेंगे। स्पेशल की का मतलब को पता ही होगा, एस्टेरिक्स मार्क्स होता है, @ होता है, हैश, डॉलर साइन, ये जो भी इस तरह के स्पेशल कीज उनको बोलते हैं, उनको आप ध्यान रखेंगे, उनको आप प्रेस ना करें, वरना आपका सिस्टम जो वो रोक दिया जाएगा, वो ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाएगा। एक्सेप्ट दोज मेंशन इन द डिस्प्ले टेक्स्ट, जो भी टेक्स्ट में है वही आपको करना है। क्लॉक हैज़ बिन इंस्टॉल्ड, क्लॉक चलते रहेगा, काउंट डाउन टाइमर चलते रहेगा, टॉप राइट कॉर्नर में मैंने दिखाना है आपको भी। टाइपिंग टेस्ट विल बी ऑटोमेटिकली सबमिटेड वंस टाइमर, जो मैं बता चुका हूँ आपको। एंटर कॉमा टैब कॉमा डिलीट कीज आर डिसेबल्ड। एंटर की टैब आपका नहीं मिलेगा, डिलीट कीज आपको नहीं मिलेगा। हाँ मैं यहाँ बता दूँ, बैक स्पेस का आपको मिलेगा, क्योंकि बैक स्पेस नहीं अगर मिलेगा तो आप इनकरेक्ट वर्ड को इरेज नहीं कर सकते हैं, तो बैक स्पेस तो आपको पक्का दिया जाएगा। न्यूमरिक कीपैड ऑल्सो डिसेबल्ड। न्यूमरिक कीपैड का मतलब होगा जो राइट स्क्रीन पे जो की न्यूमरिक जो होता है की 1 2 3 जो भी होता है 4 1 से 0 तक जो होता है वो आपका डिसेबल्ड रहेगा। जो लेफ्ट साइड में स्क्रीन के ऊपर होता है F1, जो F कीज़ होते हैं उसके नीचे 1 2 3 होता है, वही आपको एनेबल किया रहेगा। राइट साइड में जो कीवर्ड्स जो कीज़ दिए रहे हैं आपको, नंबर कीज़, वो है डिसेबल्ड रहेगा। टाइप्ड करेक्ट की स्ट्रोक्स काउंट विल बी डिस्प्लेड वंस द टाइप टेस्ट इज सबमिटेड। तो जो करेक्ट की स्ट्रोक्स है वही काउंट होंगे। बहुत सारे कैंडिडेट्स के डाउट्स थे कि इनकरेक्ट कीज अगर हम कीज़ प्रेस करते हैं तो क्या वो टाइप होगा, क्या वो काउंट होगा? नहीं दोस्तों, वो काउंट नहीं होगा। वो आप जो भी की स्ट्रोक्स करेक्ट होंगे वही टाइप होगा, तभी आपको 1250 की स्ट्रोक्स का टारगेट अचीव करना है, तभी आप क्वालिफाई कर पाएंगे। प्रिंट आउट विल नॉट बी अवेलेबल टू कैंडिडेट्स। जो भी आप टाइप करेंगे उसका प्रिंट आउट नहीं दिया जाएगा। इस बात को लेकर भी काफ़ी डाउट थे, तो ये क्लियर हो गया कि प्रिंट आउट आपको नहीं मिलेगा। डोंट्स की बात कर लेते हैं, द इंपॉर्टेंट डोंट्स। डोंट यूज एनी अदर की। आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट यू शुड नॉट यूज एनी अदर की और एनी स्पेशल की दैट इज अंटिल इट इज रिक्वायर्ड इन द गिवन टेक्स्ट। डोंट टॉगल बिटवीन language and keyboards input for any reason. Don't press backspace or any other की once the test is submitted। सबमिट होने के बाद ध्यान रखें, आप कोई भी बैकस्पेस की या कोई भी की को प्रेस नहीं करेंगे, ऑटोमेटिकली समरी आपको डिस्प्ले कर दिया जाएगा। तो इस तरह मैंने बता दिया है कि क्या क्या चीज़ें होने वाली हैं। अब मैं स्क्रीन टेस्ट पे आपको स्क्रीन पे दिखाने वाला हूँ लैपटॉप पे कि किस तरह आप टाइप करने वाले हैं दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी टाइपिंग को। तो फ्रेंड्स यू कैन सी दैट आई एम क्लिकिंग ऑन द नेक्स्ट। यू विल क्लिक ऑन द नेक्स्ट। You can see the instructions here. So after clicking on the next, you will have to select your default language. We are selecting the English language. After that, you will tick the checkbox, and I am ready to begin. I am ready to begin. So it is processing now, and now you can see that timer on the right side is going on, and I have started typing now. So you can see that whatever the word is being highlighted with the red option, वो टाइप करते जाना है आपको। तो हम गलत वर्ड अगर टाइप करेंगे तो वो आगे नहीं बढ़ेगा। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि गलत वर्ड टाइप करके, एक गलत वर्ड टाइप करें आप। एक्सटेंडेड का स्पेलिंग गलत लिखना। देखिए क्या हो रहा है दोस्तों, आप एक्सटेंडेड का गलत टाइप करने की कोशिश कर रहे हैं और वो एक्सटेंडेड क्लिक नहीं हो रहा है। मतलब आपको सही टाइप करना है। अब सही टाइप करके मैं दिखाऊंगा आपको। सही टाइप करें। हाँ देखिए, जैसे सही टाइप किया आपका कर्सर आगे बढ़ चुका है। तो आपको कुछ इसी तरह करना है
कि आपको सही वर्ड टाइप करना है, अदरवाइज आपका कर्सर नहीं जाएगा। और ध्यान रखिए आप बैक स्पेस का यूज़ कर सकते हैं। बैक स्पेस मैं आपको दिखाना चाहता हूँ अपना कीबोर्ड। बैक स्पेस करो एक बार, बैक स्पेस बैक स्पेस बैक स्पेस प्रेस करो, बैक स्पेस प्रेस हो रहा है। तो देखिए जब बैक स्पेस प्रेस कर रहे हैं दोस्तों तो क्या हो रहा है, बैक स्पेस प्रेस करो, देखिए बैक स्पेस उतना ही प्रेस होगा। इसका मतलब ये हो गया दोस्तों, मैं बताना चाहता हूँ कि जो भी अल्फ़ाबेट टाइप होगा, वही जो भी अल्फ़ाबेट करेक्ट टाइप होगा तभी आपका कर्सर आगे बढ़ेगा। मतलब अगर TING है तो अगर G आपका गलत है या आपका T के बाद I गलत है तो वो आपका कर्सर आगे ही नहीं बढ़ेगा। तो बहुत अच्छी क्लैरिटी मिल जाएगी आपको मॉक टेस्ट देके कि आपका कर्सर आगे नहीं बढ़ेगा। ध्यान रखिए आप एंटर को, टैब को और डिलीट कीज़ को प्रेस नहीं कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह का स्क्रीन आपको दिख रहा है कैंडिडेट्स दोस्तों। ध्यान रखें कि गलत अल्फ़ाबेट टाइप, यू कैन नॉट टाइप द गलत रॉन्ग अल्फ़ाबेट। इफ़ यू टाइप द रॉन्ग अल्फ़ाबेट योर कर्सर विल नॉट मूव फॉरवर्ड। So it is a very good option for all of you to practice your mock test. You have the mock test enabled for 4 days from today to till 24th of this month. So let's see what the speed I am going to achieve now. Travel the road less traveled. So we can see that there are no special keys. I mean, candidates were very confused that they might get any rupee symbol or at the rate symbol or any special key symbol. But we are seeing that कोई भी ऐसा की नहीं, कोई भी ऐसा लेटर नहीं है जो कि आपको टाइप करने में डिफिकल्टी होगी। तो एक्चुअल एग्जाम में भी कुछ इसी तरह को इंटरफेस मिलने वाला है, बहुत ईजी होने वाला है दोस्तों, कोई डिफिकल्टी नहीं होगी। आपको अच्छा एक मॉक टेस्ट दिया गया तो आप उसको प्रैक्टिस करें टाइम के साथ, आपको बहुत हेल्प मिलने वाला है। देख सकते हैं कि मैं देखता हूँ कितनी टाइपिंग स्पीड होती है। अभी 2.16 टाइमर हो रहा है, 2 मिनट 14 सेकेंड 13 सेकेंड। देखते हैं कितना पहुँच पाते हैं हम। यहाँ पे राइट में आप सबमिट नहीं करेंगे, आपको ध्यान है जो भी मैंने आपको बताया है उस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे, जो भी इंस्ट्रक्शन मैंने बताया है। तो दोस्तों आपके लिए मैंने वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको क्लैरिटी मिले। कोई भी डाउट्स आपको होगा मेरे कमेंट बॉक्स में आप पूछेंगे, मेरे टेलीग्राम पे जाके पूछेंगे। तो आप इस तरह कर्सर को मूव कर सकते हैं दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं है कि मूव नहीं कर सकते। मतलब ऊपर जो आपका जो ऊपर टेक्स्ट है, जो भी आपको रेड लाइट में हाईलाइटेड है, उसका मतलब ये हो रहा है दोस्तों कि आपको वर्ड टाइप करना है। वो वर्ड टाइप जैसे हो जाएगा आपको वो ऊपर से नीचे की तरफ बढ़ जाएगा। थोड़ी डिफ़िकल्टी भी होगी दोस्तों, लेकिन आपको एक 4 दिन का टाइम है तो मुझे लगता है ये आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है। मैं आपको कीबोर्ड की तरफ दिखाने वाला हूँ कि कीबोर्ड में किस तरह टाइप कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे एक डिफ़िकल्टी ये हो रही है कि जो आप टाइप कर रहे हैं तो वो सेंटेंस जो है वो नीचे की तरफ, ऊपर की तरफ मूव कर जा रहा है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप ध्यान से इस चीज़ को नोटिस करें और प्रैक्टिस में इस चीज़ को लाएं, किस तरह आपको टाइप करना है। देखते हैं कितने वर्ड्स हम टाइप कर सकते हैं, हमारी स्पीड क्या होती है। मुझे तो लगता है अभी फ़िलहाल हम अच्छी स्पीड पे जा रहे हैं। 1250 आपका की स्ट्रोक्स होना चाहिए, करेक्ट की स्ट्रोक्स। देखिए दोस्तों बहुत सारे लोग बोलते हैं एक्यूरेसी की शो नहीं कर रहे हैं। तो दोस्तों जरूरत ही नहीं है एक्यूरेसी की ना। वाई विल दे शो द एक्यूरेसी? बिकॉज द वर्ड्स यू आर टाइपिंग इज करेक्टली बिंग टाइप्ड ना। सो यू विल नॉट गेट द ऑप्शन दैट हाउ मेनी वर्ड्स यू हैव करेक्टली टाइप्ड। So that's not going to be a problem for you. So you can also do that. Please remember some words now. जैसे यहाँ पे दिया हुआ है now that you know, तो आप that you know डायरेक्टली टाइप कर देंगे। इतना तो आपके पास स्पीड होगा ही, इतने दिन से टाइप कर रहे हैं आप, तो कोई डिफ़िकल्टी नहीं होनी चाहिए दोस्तों। अभी देखिए 2-1, अब ये टाइमर बंद हो चुका है। ऐसे ही होगा दोस्तों, आप जब एक्चुअल एग्जाम में भी करेंगे तो टाइमर बंद हो जाएगा। अब यहाँ हम देख सकते हैं कि एलेप्स टाइम में दिया हुआ है 5 मिनट्स, क्योंकि ये मॉक टेस्ट है तो 5 मिनट का ही दिया गया है आपको इंटरफेस। एक्चुअल एग्जाम में 15 मिनट का होगा। रेस्ट्रिक्टेड टाइपिंग की बात हो रही है और ग्रॉस की स्ट्रोक्स काउंट है 592। दोस्तों अब मैं बताता हूँ ग्रॉस की स्ट्रोक्स क्या होते हैं काउंट। बहुत सारे लोगों को पता है, लोगों को कन्फ्यूजन है इस पार्टिकुलर वर्ड में। ग्रॉस की स्ट्रोक्स काउंट का मतलब है जितने की स्ट्रोक्स हुए हैं आपके। 592 है मतलब आपने जो भी की स्ट्रोक्स है वो करेक्टली टाइप्ड हुए हैं, कोई भी इनएक्यूरेसी की बात ही नहीं है यहाँ पे। आपके सारे वर्ड्स करेक्टली टाइप्ड हैं। तो ये 5 मिनट का है तो इसलिए आपका हो गया 592। अब 15 मिनट का होने वाला, इसका मतलब है 592 इंटू 3। तो कितना होगा दोस्तों? 603 कर देते हैं। अप्रोक्सीमेशन भी यहाँ कर लेते हैं थोड़ा सा
1800 में माइनस कर देंगे कितना दोस्तों, अभी 6 माइनस कर देंगे, तो 1800 में 6 माइनस कर देंगे तो 1794 हो गया। तो 1794 सॉरी आपका हो गया, हाँ 1794। आपको 1250 का टारगेट है, बहुत इजीली इसको आप अचीव कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आपको दोनों हाथ से टाइपिंग करनी है तो ही आप अचीव कर सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, आप आसानी से कर सकते हैं। आप एक हाथ से टाइप करते हैं उसमें भी कर लेंगे, 250 बहुत ज़्यादा वर्ड्स नहीं होते हैं, आपके पास टाइम है। तो मैं अभी नेक्स्ट पे क्लिक करके दिखाता हूँ, नेक्स्ट पे क्लिक करके दिखाता हूँ कि आगे क्या दिखा रही है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करते ही यहाँ पे आ गया, यू हैव सक्सेसफुली कंप्लीट द एग्जाम, प्लीज क्लिक ऑन द बिलो बटन टू एग्जिट। तो यहाँ पे आपका जब कंप्लीट हो जाएगा तो वो ऑटोमेटिकली आपको बोल देंगे कि आप लीव कर सकते हैं। एग्जिट एग्जाम पे मैं दिखाता हूँ क्लिक करके। तो ये हो गया दोस्तों बंद। अब मैं आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ कि फिर से क्या हम ओपन कर सकते हैं मॉक टेस्ट को। बहुत सारे लोगों को डाउट होगा कि फिर से हम मॉक टेस्ट को ओपन कर सकते हैं। पहले क्लोज कीजिए कर्सर को, फिर से एक बार ट्राई करके देखता हूँ कि फिर से ये लिंक ओपन हो रहा है नहीं हो रहा है, कि मुझे प्रैक्टिस फिर से करना है तो अगर मैं कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ। कैंडिडेट्स को ये भी डाउट होगा, देखते हैं साइन पे क्लिक करके। तो दोस्तों देखिए मुझे लगता है फिर से आपके पास एक ऑप्शन आ जाएगा। तो मैं फिर से करके दिखाता हूँ कि फिर से हम ओपन कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं। मैंने सबमिट कर दिया था अपने डिवाइस से, तो मैं फिर से एक बार क्लिक करके देखता हूँ कि ये ओपन होता है नहीं होता है। क्योंकि वो कंप्यूटर में वो काम नहीं कर, नेट थोड़ी स्पीड नहीं चल रही थी, तो मैं मोबाइल में फिर से कनेक्ट करके देखता हूँ अपने। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि फिर से वो इंस्ट्रक्शंस आ चुके हैं। आप मतलब इसका मतलब ये है कि आप दोबारा आप मॉक टेस्ट दे सकते हैं अपना। ऐसा नहीं कि आप सिंगल टाइम ही मॉक टेस्ट दे सकते हैं, आप दोबारा भी ये मॉक टेस्ट दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने देखता हूँ फिर से एक बार करके, इस बार मैं हिंदी में करके देखता हूँ। देखते हैं बहुत सारे कैंडिडेट्स जो होंगे हिंदी में टाइप करेंगे तो वो उनके लिए क्या किस तरह का आने वाला है टेक्स्ट, वो भी हम देख लेते हैं एक बार। मैंने आई एम रेडी टू बिगिन पे क्लिक कर दिया है। सो हिंदी कैंडिडेट्स भी मेरे चैनल को देख सकते हैं, क्योंकि मैं और भी एग्ज़ाम्स के लिए वीडियोज़ बनाता हूँ, जैसे कि SBI PO हो गया, IPS PO हो गया, RRB PO हो गया। मैंने सबके लिए मेंस की स्ट्रैटेजी बना के रखी है, GA किस तरह प्रिपेयर कर सकते हैं उसकी स्ट्रैटेजी डाल के रखी है। तो डिफरेंट मैंने अकाउंट्स ऑफिसर जो EPFO का आया है, UPSC का अकाउंट्स ऑफिसर एंड एनफोर्समेंट ऑफिसर्स के लिए स्ट्रैटेजी वीडियो बनाई है। तो वो आपने नहीं देखी तो उस वीडियो को देखें। सैलरी स्लिप्स को मैंने भी डाल दी है वीडियो, आप एग्जैक्टली देख सकते हैं आप इन हैंड कितनी सैलरी मिलने वाली है आपको। तो कुछ इस तरह का देखिए दोस्तों, इस तरह का इंटरफेस आया है हिंदी में। बहुत समय पहले की बात है, हिमालय के जंगलों में एक बहुत ताकतवर शेर रहा करता था, एक दिन उसने बारहसिंगा के बहुत ईजी है दोस्तों, मतलब आप समझ सकते हैं कि कोई भी डिफिकल्ट कि यहाँ पे आपको कुछ भी इस तरह का की मतलब लेटर नहीं दिया गया जो आप टाइप नहीं कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह का होगा दोस्तों, मैंने बता दिया है आपको। तो ये और कुछ इस तरह का था जो आपको स्क्रीन पे दिखाया है टाइप करके मैंने। अब देखते हैं कि हमारे पास और क्या क्या वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, उस चीज़ को देख लेते हैं ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो इस चीज़ को लेके। तो ये चीज़ मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी आपको। ये इंस्ट्रक्शंस की बात है जो कि मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, और आपने नहीं देखी है तो आप देख लें इसको फिर से पीछे जाके वीडियो को। कुछ डाउट्स है कैंडिडेट्स के, मैं उन डाउट्स को एक बार क्लियर कर देता हूँ दोस्तों। तो ये क्वेश्चन मैंने पिक किए हैं कुछ आपके कोई और भी क्वेश्चन होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में करें या टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लें, मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। कोई भी EPFO रिलेटेड वीडियो देखनी है आपको, प्रमोशन रिलेटेड वीडियो, जॉब टाइमिंग रिलेटेड वीडियो, वर्कलोड की वीडियो, तो उसके लिए मैंने पार्ट 1 पार्ट 2 बनाई है। बहुत ही अच्छी वीडियो, बहुत ही शानदार वीडियो, आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। पहला क्वेश्चन पिक करते हैं। मॉक टेस्ट लिंक पे आपका नाम है किसी और के नाम है, लाइक जॉन स्मिथ। हाँ तो मैं दोस्तों बता चुका हूँ, जॉन स्मिथ नाम डिफ़ॉल्ट नेम है, वैसे ही आपको दिखने वाला है। सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। मेल पे जो लिंक है इसको ओपन करके लैंग्वेज सेलेक्ट करना होगा। यस, इंग्लिश या हिंदी आपको अभी सेलेक्ट करना होगा, जिसमें भी आप एग्जाम में एक्चुअली एग्जाम में टाइप करेंगे वही आप सेलेक्ट करें फिलहाल। कुछ दिनों बाद आपको एनेबल किया जाएगा सेंटर नेम और एग्ज़ाम नेम, एग्ज़ाम लैंग्वेज के लिए। मैंने डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं किया था ऑनलाइन, फिर भी मेल आ रहे हैं, कोई चांस है क्या? अभी भी डेफिनेटली अगर इस कैंडिडेट ने फेज़ 2 का एग्ज़ाम क्लियर किया है तो ज़रूरी नहीं है आपको, अगर डॉक्यूमेंट आपने सबमिट नहीं किया उस वक्त तो इसका मतलब ये कि दे आर गिविंग यू द सेकंड चांस फॉर द एग्ज़ाम। सो डॉक्यूमेंट आप बाद में भी सबमिट कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फिर से सारे कैंडिडेट्स का होता है, तो वो कोई बड़ी इशू नहीं है। ये हो गया। जैसे ही टाइप करने लगती हूँ वो रेड कलर का कर्सर गायब हो जाता है, फिर ऊपर के करके उसको ढूंढती हूँ, टाइप करते ही दोबारा गायब हो जाता है। एक साथ टाइपिंग स्पेस और देखने वाला पैराग्राफ कैसे आएगा ऊपर करके, जो मेरी स्पीड 550 आ रही है सिर्फ। तो फिलहाल इसके लिए मैं ये बोलूँगा, जैसे मैंने टाइपिंग के वक्त भी दिखाया था आपको कि नीचे का सेंटेंस टाइप होते ही वो ऊपर की तरफ मूव कर जा रहा है। ऐसा आपको एग्ज़ाम के टाइम फेस नहीं करना पड़ेगा, वहाँ कुछ ना कुछ आपको इस तरह का स्क्रीन दिखेगा ताकि आपको पूरा एक साथ दिखे। अदरवाइज़ मैं आपको एक सजेस्ट करूँगा, जिसका भी डाउट है, कि आप उस पार्टिकुलर सेंटेंस को या 2-3 वर्ड्स को रिमेंबर कर ले। जैसे मान लेते हैं माय नेम इज़ अमन है, तो आप माय नेम इज़ अमन को एटलीस्ट रिमेंबर कर सकते हैं 5-6 वर्ड्स को, इतना कोई डिफिकल्टी नहीं है। आप उस तरह से प्रैक्टिस भी कर सकते हैं अभी से।
ये की स्ट्रोक्स गलत सही सब मिला के आ रहा है या सिर्फ सही? आपका एक गलत आपने मिसकंसेप्ट अब तक रखा हुआ है कि गलत की बात ही नहीं है यहाँ पे। आप गलत टाइप करेंगे, एक सिंगल लेटर भी गलत टाइप होगा, वो आगे कर्सर मूव नहीं करेगा। तो आप ध्यान रखें, गलत टाइप की कोई बात नहीं, इनएक्यूरेसी की कोई बात नहीं है यहाँ पे। आपका एक्यूरेट वर्ड ही टाइप हो रहा है। तो की स्ट्रोक्स गलत की बात नहीं है, ठीक है दोस्तों, बस सही टाइप होगा। ये ग्रॉस है मतलब इनकरेक्ट मिला के, इनकरेक्ट की कोई बात नहीं, मैं बता चुका हूँ, बहुत बार बता चुका हूँ, 1000 बार बोल चुका हूँ, इनकरेक्ट की कोई बात नहीं है। ग्रॉस ही आपका नेट होने वाला है। इसमें इनकरेक्ट वर्ड काउंट ही नहीं हो रहा है आपका। सेंटर अभी शो नहीं कर रहा है। हाँ, अभी सेंटर शो नहीं कर रहा है। कुछ दिनों बाद 25 दिसंबर को एग्ज़ाम है, आज 20 नवंबर है, अभी बहुत सारा टाइम है। 10-12 दिनों बाद या 15 दिनों के बीच में वो लिंक एक्टिवेट हो जाएगा। आप सेंटर दे सकते हैं या आप अपना जो भी, अगर आपने किसी स्टेट से, बहुत से कैंडिडेट्स के डाउट है कि उन्होंने लेट सपोज वो बिहार किया, बट उन्होंने महाराष्ट्र से फिल किया था क्योंकि वहाँ वैकेंसी बहुत ज़्यादा थी। तो महाराष्ट्र में ही मुझे जहाँ तक आइडिया है, वो महाराष्ट्र में ही शायद आपको फेज़ 3 का एग्ज़ाम होगा। ये मेरा गेस है, तो फिलहाल देखते हैं क्या होता है। तो दोस्तों, मैंने ऑलमोस्ट सारी चीज़ डिस्कस कर दी है आपके साथ। अब अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, अपने ग्रुप्स में शेयर करें, जितने भी टेलीग्राम पे ग्रुप बने हुए हैं एसएसए के, वहाँ शेयर करें ताकि सबको इस वीडियो का बेनिफिट मिल सके। सब्सक्राइब कर लें मेरे चैनल को, क्योंकि मैं बहुत सारी वीडियोज़ आपके लिए ही बना रहा हूँ। और बहुत सारे सब्सक्राइबर्स मेरे हो चुके हैं। मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, अगर नहीं ज्वाइन किया है तो स्टडी लाइव 100 है मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। वहाँ पे मैं पर्सनली काफ़ी कैंडिडेट्स को गाइड कर रहा हूँ। आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा उस ग्रुप को ज्वाइन करते ही, क्योंकि मैंने चेक किया अपने एनालिटिक्स को, 90% व्यूअर्स जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, बस 10% व्यूअर्स सब्सक्राइब करते हैं। दोस्तों, सब्सक्राइब कर लेंगे दोस्तों, आपको ही फ़ायदा मिलने वाला है। बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। नोटिफिकेशन नहीं मिलते पाता है तो आप देख नहीं पाते हैं उस चीज़ को, उस वीडियो को। तो जो भी मैंने ईपीएफओ एसएस से रिलेटेड वीडियो बनाई है, उस वीडियो का पूरा देखें, स्टार्ट से एंड तक देखेंगे, आपको पूरा फ़ायदा मिलेगा। बहुत सारे डाउट्स मुझे पूछे जाते हैं जिनके जिनके आंसर्स मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ अपने वीडियोज़ में। तो उन वीडियोज़ को पूरा देखेंगे तो आपको शायद कोई भी डाउट ना रहे। कोई डाउट रहता है, मैं सारे कमेंट्स का जवाब देता हूँ और बहुत जल्दी देता हूँ, किसी भी कैंडिडेट को ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ता है। दोस्तों, ये यहाँ पे मैंने सब कुछ क्लियर कर चुका हूँ आपको डाउट को। अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर लेंगे। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों। थैंक यू।